सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की बातचीत है। जब वो मेराज पर गए थे, जब अल्लाह ने हमारे प्यारे नबी को उनसे मिलने के लिए बुलाया था, तो जैसे ही हमारे नबी पहुंचते हैं तो अल्लाह के पास, तो वो कहते हैं अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, बेशक तमाम तारीफ़ें और दुआएं सिर्फ अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह ताला जवाब में कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, जिसका मतलब है सलाम हो हमारे प्यारे नबी पर और अल्लाह की रहमत और बरकत हो। तो फिर जवाब में हमारे प्यारे नबी कहते हैं अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, और हम पर और अल्लाह के नेक बंदों पर। और इसके बाद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही देते हैं अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। इस वीडियो को